या आप उसको दे दे, बोला चेक करा। अरे तो हीटिंग फौरन दे रहा है। बहुत गर्म हो गया बहुत। वीडियो ऑन है, तफरीह बंद कर। ठीक है, तो काफ़ी गर्म हवा दे रहा है फराज। या आप स्लो कर सकते हैं, एक चलाना हो एक चलाएं। वही डायरेक्ट बटन से ऑन हो रहा है। नीचे बटन है इसका, ये ऑन ऑफ करने का कर। नीचे, ज़रा नीचे से दिखा दें। ये तो गर्म हो रहा होगा ना, ये रहा। अच्छा